हेलो मिस्टर उर्विंदर जी, आपके लिए कॉल है। प्लीज कॉल को रिसीव कर लीजिए। आपसे किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है। आपको चाहने वाले किसी ने तहे दिल से याद किया है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मैं तहे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपको। मिस्टर उर्विंदर जी, प्लीज पिक अप द कॉल।